अब बताओ भाई, ये इनकी बवासीर ठीक होने के बाद दिखेगी। सारे फिटनेस फ्री है। हम सब फिटनेस और ये और हम इनको थोड़ा मेंटोर लेके चल रहे हैं। हम भी थोड़े पुशअप लगाएंगे। हमारी अभी बनेगी। अभी हमारी थोड़ी कम वाली है। भाई कुछ भी कहो, सबसे सेक्सी बॉडी तो एक ही बंदे की है हमारे साथ, ये भाई की बॉडी। मेरी नहीं है, तुम्हारी। दिखाओ भाई की बॉडी, हम दिखाएंगे। इनकी बॉडी ये कट भाई की बैक तो देखो, भाई बैक दिखाओ, बैक दिखाओ। ये है भीम भाई। अब बताओ भाई, ये बैग कितनी तगड़ी है भाई। और देखो हमारी कुछ भी नहीं है, खाली बात देखना। इनकी और इस भाई की। इनकी बवासीर ठीक होने के बाद दिखेगी, बाद दिखेगी थोड़ी। नजारे देखो।